तो दोस्तों आज आज मैं बताऊंगा कि सेंटर डिल का आप सेट कैसे लेंगे जेड का। तो हमने इधर सेंटर डिल लगा रखा है। अभी इसको अभी हैंडल हम लोग हैंडल में लेके इसको देखेंगे, थोड़ा टच कर लेंगे। आपके पास से अगर कागज होगा तो कागज से आप ले लीजिए। ऐसा टच करके इधर देखेंगे टूल नंबर कितना में है, फिर उतने नंबर में आ जाएंगे। फिर डालेंगे जेड 0.0